साथियों नमस्कार। ये सू सू जिसको कि हिसिंग साउंड बोलते हैं, एफएम पर जो आप सुन रहे हैं, क्या कभी आपके मन में आया है कि ये सू सू एफएम पर क्यों होती रहती है? मोस्टली जब आप किसी भी रेडियो को ट्यून करते हैं किसी भी बैंड पर, और यदि कोई स्टेशन ट्यून हो रहा है तो ठीक है, वरना इसके अलावा अगर और कोई भी फ्रीक्वेंसी चेंज करते समय अगर कोई भी दूसरी आवाज आ रही है, कोई दूसरा साउंड आ रहा है, तो वो नॉइस है, शोर। सो एफएम पर जो ये सूं सूं की आवाज हो रही है, ये भी एक प्रकार का नॉइस है, एक शोर है। अब शोर नॉइस तो मीडियम वेव बैंड पर भी होता है और शॉर्ट वेव बैंड पर भी होता है, किंतु ये जो एफएम पर जो ये साउंड जो ये नॉइस हो रहा है, ये उन दोनों से थोड़ा अलग प्रकार का है। एफएम पर फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन होती है और मीडियम वेव और शॉर्ट वेव पर एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन होती है। इन दोनों प्रकार की मॉड्यूलेशन में अंतर है साथियों। और एफएम पर जो नॉइस आता है, ये नॉइस बाहर का नॉइस नहीं है, जबकि मीडियम वेव और शॉर्ट वेव पर जो नॉइस आता है वो बाहर, चाहे वो बिजली चमक रही हो, कोई बिजली के इक्विपमेंट हो, तारें हो एसी करंट को ले जाने वाली, उनकी वजह से होता है। लेकिन एफएम पर जो नॉइस है साथियों, ये रेडियो का खुद का जनरेट किया हुआ है, रेडियो ने स्वयं से इसे पैदा किया है साथियों। इस बात का एक सबूत प्रस्तुत करता हूं आपके आगे। आप देखिएगा कि मीडियम वेव पर यानी एएम पर जो नॉइस है वो एक जैसा नहीं रहेगा, कहीं ज्यादा होगा कहीं कम होगा, लेकिन एफएम पर आप देखेंगे ये नॉइस एक जैसा रहता है शुरू से आखिर तक। सो एफएम पर देखिएगा ये नॉइस शुरू से आखिर तक ऐसा ही रहेगा। राइट। और अब देखते हैं मीडियम वेव पर। मीडियम वेव पर नोट कीजिएगा, ये साउंड कम ज्यादा होता रहेगा। जैसे कि यहाँ ज्यादा है और फिर आगे कम हो जाएगा, ये कम हो गया। अभियान को नाकाम, यहाँ ज्यादा है। सो इस प्रकार आप स्वयं से अपने रेडियो पर भी ट्यून करके देख सकते हैं। मीडियम वेव पर जो नॉइस है वो कम या ज्यादा होगा, किंतु एफएम पर जो ये एक जैसा नॉइस बना रहता है जब तक कि कोई स्टेशन ट्यून नहीं हो जाता। ये इसी सर्किट का पैदा किया हुआ नॉइस है और संभवतः ये थर्मल नॉइस है। थर्मल नॉइस होता है कि किसी भी सर्किट के जो कंपोनेंट हैं, उनमें जो मेटल पार्ट है उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, वो इलेक्ट्रॉन्स बाहर के टेम्परेचर की वजह से और सर्किट में पैदा हुई गर्मी की वजह से जो एक्स्ट्रा मूवमेंट करते हैं, उस मूवमेंट की वजह से ये थर्मल नॉइस पैदा होता है साथियों। सो एफएम पर जो सूं सूं या हिसिंग होती रहती है वो इस रेडियो का खुद का कराया होता है। कभी कभी बाहर से भी नॉइस आ सकता है एफएम पर। जब ये आप बारिश के समय में या जब बिजलियां कड़क रही हैं उस समय आप एफएम ट्यून कीजिए, तो किसी भी स्टेशन पर जो बीच में कर्र कर्र ऐसे होएगा, वो बाहर का नॉइस है। लेकिन जो ये लगातार सूं सूं या हिसिंग हो रही है, ये रेडियो के अपने सर्किट का कारनामा होता है साथियों। आशा है आपकी एक लॉन्ग पेंडिंग डाउट क्लियर हुई होगी। नमस्कार।